और न्यू ब्लॉग एरिया है। अकेले अकेले यहाँ ओखला बर्ड सेंचुरी अकेले अकेले दोस्तों अभी हम अपने दोस्तों से थोड़ा पीछे हो गए हैं, थोड़ा हम कंटिन्यू में बैठ करते थे, चलिए आ गए हैं फाइनली। देखिए क्या नज़ारा है यहाँ पर। ये देखो यहाँ देखिए एकदम फोटो खींचने की एकदम बढ़िया जगह। ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ से अगर आप नीचे लिंक करके फोटो खींचना चाहते हैं तो ये एकदम बीच वाली चीज़ देगा। ये देखिए यहाँ से ब्रो पोज। देखिए नीरज भाई हमारे पोज दे रहे हैं। ओखला बर्ड सेंचुरी में यहाँ पे मतलब आप अगर फोटोग्राफी करना चाहते हैं तो फोटोग्राफी के लिए यहाँ बहुत सी ऐसी जगह है, मैं आपको वीडियो में दिखाता चलूँगा। यहाँ पे जैसे अगर आप लेक किनारे लेना चाहते हैं या फिर बहुत सारी जगह है जहाँ पे आप अच्छी अच्छी फोटो ले सकते हैं, तो एक बार आप जरूर आइएगा यहाँ। जैसे फोटो वैसे फोटो भी चल नहीं रही है लेकिन लेने के लिए बोट में बहुत सारी डिजाइन की हुई है। कुछ लोग हमारे यहाँ आने वेट कर रहे हैं। यहाँ एक एग्जिट के लिए है, वैसे शायद ये आम जनता के लिए। बढ़िया लगा बस एक ही चीज़ में देखा ये हाई वोल्टेज का जो करंट का वायर जा रहा है, कैमरों में यहाँ जो भी रहता है उनको नुकसान होता है। और बाकी तो देखिए माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस पपी। ये देखिए यहाँ छोटे छोटे पपी दिख रहे हैं। एक ये रहा, हाय। यहाँ
काफी दिख रहे हैं। बाय। दोस्त लोग जा रहे हैं, यहाँ थोड़ी सी चढ़ाई है, चढ़ते हैं।